शुभ सकाळ पिला माने पिला माने तुम्हें माने समस्त भल अछ तो अच्छा हो पिले आज आमे पंचम श्रेणी साहित्य कुसुम पुस्तकर गोटे कविता पढ़ा जार ना होची फूल फूल कौन तुम्हें माने फूल को सबुठे देखी थी फूल भी गोटे झीर ना हो पारे नहीं आउ फूल को लेकिन से झीर ना को नामित कर फूल बोली डक नहीं बिले एमती तुम्हें बगीचार विभिन्न प्रकार फूल देखु नहीं से भाया आम साहित्य कुसुम पुस्तक गोटे कविता अच्छी जार ना हो फूल आम से कविता टी आज पढ़ा है पिले कवि परिचय कवि होती किए कवि मृत्युंजय रथ है जन्मस्थान और समय से केबे जन्मग्रहण करथिले 1882 मसीहा मई मास 15 तारीख रे पुरी जिला रे जन्म ग्रहण करला पिले ताहले फूल कवितार कवि होती पंडित मृत्युंजय रथ से 1882 मसीहा मे मास 15 तारीख रे पुरी ठारे जन्मग्रहण करते गोटे मिनट पिले बही खोल आम समस्ते बही खोल पिले देख फूल कविता सर पिले है से 1882 मसीहा मे मास 14 तारीख रे पुरी जिला रे जन्मग्रहण करथिले देखुचना पिले बही खोल समस्ते तांकर केते गुड़े रचित पुस्तक अच्छी से गुड़ को मध्य आम लिखि नबा तांकर रचित पुस्तक गुड़िक होची कौन बेणी संघार मुद्रा राक्षस मृच्छकटिक सारला चरित सरल ओडिया अभिधान इत्यादि से केबे मृत्युवरण करथिले 1924 मसीहा हला पिले माने भल भाव मन रख कवि होती मृत्युंजय रथ से 1882 मसीहा मे मास 14 तारीख में पुरी जिले में जन्मग्रहण करते रचित पुस्तक गुड़िक
ବେଣୀସଂହାର, ମୁଦ୍ରାରାକ୍ଷସ, ଲୋଛକଟିକ, ସାରଳାଚରିତ, ସରଳ ଓଡ଼ିଆ ଅଭିଧାନ ଇତ୍ୟାଦି। ଆଉ ସେ ତାଙ୍କର ଦେହାନ୍ତ ହୋଇଥିଲା କେବେ 1924 ମସିହାରେ। ହେଲା ବିଲେ, ତୁମେମାନେ ଯଦି ଚାହିଁବ ଆମ ବିଦ୍ୟାଳୟର ପାଠାଗାରରେ ମଧ୍ୟ ଲାଇବ୍ରେରୀରେ କିଛି ବହି ଅଛି, ତୁମେ ତାକୁ ମଧ୍ୟ ନେଇକି ପଢ଼ିପାରିବ। ଆଉ ତୁମେ ଅଲଗା ଲାଇବ୍ରେରୀରୁ ମଧ୍ୟ ସଂଗ୍ରହ କରିକି ତୁମେ ଯଦି ଚାହିଁବ ତାହେଲେ ସେ ବହିଗୁଡ଼ିକୁ ପଢ଼ିବ। ହେଲା ପିଲେ, ନିହାତି ଭାବରେ ଚେଷ୍ଟା କରିବାଟା ଭଲ। ତାପରେ ଦେଖିବା ଆମେ କବିତାରେ କବି କ'ଣ ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଛନ୍ତି। ପିଲେମାନେ, ଫୁଲକୁ ଆମେ କେଉଁଠାରେ ଦେଖିବାକୁ ପାଉ, କେଉଁଠାରେ ଦେଖିବାକୁ ପାଉ? ଏହି କବିତାରେ କବି କ'ଣ ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଛନ୍ତି ଯେ ଫୁଲ କେମିତି ପ୍ରତ୍ୟେକ ପୂଜା ପାର୍ବଣ ହଉ, ଶୁଭ ହଉ, ଅଶୁଭ ହଉ, ପ୍ରତ୍ୟେକ କାର୍ଯ୍ୟରେ ଲାଗୁଛି। ଆଉ ଫୁଲ ଏ କବିତାରେ କ'ଣ କରିଛି, ସେ ସବୁଠି ତା'ର ସ୍ଥାନ, ସବୁଠି ତା'ର ଆଦର ବୋଲି ସେ ନିଜକୁ ଟିକେ ଗର୍ବ କରିଛି ନା କ'ଣ? ବୋଲେ କ'ଣ କହୁଛି କବିତା, କବି ଏଠି କ'ଣ ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଛନ୍ତି? ଫୁଲ କହୁଛି ବୋଲି କ'ଣ ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଛନ୍ତି, ମୋ ବାସ ଗଛରେ ଲଟା ବୁଦାରେ। ମୋ ବାସ ମାନେ ଏଇଠି ବାସର ଅର୍ଥ କ'ଣ ପିଲେ, ବାସସ୍ଥାନ ମାନେ ରହିବା ସ୍ଥାନ। ବାସ ପିଲେ ଲିଭେଇ ଦେଉଛି ଏଗୁଡ଼ିକୁ, ମୋ ଅର୍ଥଗୁଡ଼ିକ ପଢ଼େଇଲା ବେଳେ ଲେଖି ନେଉଛି। ତୁମେମାନେ ମଧ୍ୟ ତୁମର କ୍ଲାସ୍ ୱାର୍କ କପିରେ ସେଗୁଡ଼ିକୁ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଲେଖି ନେବ। ମୋ ବାସ, ବାସ ହେଲା କ'ଣ, ରହିବା ସ୍ଥାନ ହେଲା। ତାହେଲେ ଏଇଠି ଫୁଲ କ'ଣ କହୁଛି ଯେ ମୁଁ କେଉଁଠି ରହେ, ମୁଁ କେଉଁଠି ବାସ କରେ, ମୁଁ କେଉଁଠି ବାସ କରେ? ମୋ ବାସ ଗଛରେ ଲଟା ବୁଦାରେ, ଶାଗ ଶିଉଳିରେ, ଘାସ ହୁଡ଼ାରେ ହେଲା। ସେ ଫୁଲ କହୁଛି ଯେ ମୁଁ କେଉଁଠି ବାସ କରେ, ଗଛରେ ବାସ କରେ, ଲଟା ବୁଦାରେ ବି ବାସ କରେ। ତୁମେମାନେ ପିଲେ ଜାଣିଥିବ ଗଛରେ ଫୁଲ ତ ନିହାତି ଭାବରେ ଥାଏ, ଲଟା ବୁଦାରେ ଥାଏ, ଶାଗ ଶିଉଳିରେ ଥାଏ, ଆଉ ଘାସ ହୁଡ଼ାରେ ମଧ୍ୟ ଥାଏ। ଘାସ ହୁଡ଼ା, ହୁଡ଼ା ମାନେ ଜାଣିଛ ପିଲେ, ବିଲର ଯେଉଁ ଚତୁଃପାର୍ଶ୍ୱରେ ହିଡ଼ ଥାଏ ଉଚ୍ଚା ଉଚ୍ଚା, ସେଇଟାକୁ ହୁଡ଼ା କୁହାଯାଏ, ସେଥିମଧ୍ୟ ଫୁଲ ଥାଏ ବୋଲି ସେ କହୁଛି। ଆଉ କ'ଣ କହୁଛି, ଆଉ ମୁଁ କେଉଁଠି ଥାଏ, ସେ କହୁଛି, ମୁଁ ଥାଏ ପର୍ବତୀୟ ଜଳସ୍ଥଳରେ। ମୁଁ ପର୍ବତରେ ଥାଏ, ଜଳରେ ଥାଏ, ସ୍ଥଳରେ ମଧ୍ୟ ମୁଁ ଥାଏ। ଆଉ କେଉଁଠି, ବଣରେ, ବନେ, ବନେ ମାନେ ବଣରେ, ଉପବନରେ, ବଗିଚାରେ ଥାଏ, କୂଳକନ୍ଦରେ ମାନେ କନ୍ଦର ମାନେ କ'ଣ, ଗୁମ୍ଫାରେ ଥାଏ। ବଣରେ ଥାଏ, ଉପବନରେ ଥାଏ, ପର୍ବତରେ ଥାଏ, ଜଳରେ ଥାଏ, ସ୍ଥଳରେ ଥାଏ। ପିଲେମାନେ ତୁମେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଦେଖିଥିବ ଫୁଲ, ଜଳରେ କେଉଁ ଫୁଲ ଥାଏ, ପଦ୍ମଫୁଲ, କଇଁ ଫୁଲ, ଆହୁରି ଅନେକ ଛୋଟ ଛୋଟ ଫୁଲ ମଧ୍ୟ ଥାଏ। ଆଉ ସ୍ଥଳ ଭାଗରେ ତ ଅନେକ ଫୁଲ ଥାଏ, ତୁମେମାନେ ଦେଖିଥିବ ରଙ୍ଗ ବେରଙ୍ଗର ଫୁଲ ସବୁ ଥିବାର ତୁମେ ଦେଖିଥିବ। ଆଉ ପର୍ବତରେ, ବନ ଉପବନରେ, ଗୁମ୍ଫାରେ ମଧ୍ୟ ଫୁଲ ଥାଏ। ଆଉ ସେ ଥାଏ କେଉଁଠି ବୋଲି ସେ କହୁଛି ଯେ ମୁଁ ଥାଏ କୁଞ୍ଜରେ ମନ୍ଦିର ପାଶେ। କୁଞ୍ଜରେ ମାନେ ପିଲେମାନେ ତୁମେ ଜାଣିଥିବ ଯେଉଁ ଲଟାଳିଆ ଫୁଲ ଗଛ ଗୁଡ଼ିକୁ କ'ଣ କରାଯାଇଥାଏ, ତାକୁ କୁଡ଼ିଆ କରିକି ସଜାଯାଇଥାଏ, ସେଇଟାକୁ କୁଞ୍ଜ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ସେ ଗଛ ଗୁଡ଼ିକ ମାଡ଼ିକି ଥାଏ ଆଉ ଫୁଲ ଫୁଟିକି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯାଉଥାଏ। ଆଉ ସେ କ'ଣ କହୁଛି ଯେ ମୁଁ ମନ୍ଦିର ପାଖରେ ଥିବା କୁଞ୍ଜବନରେ ମଧ୍ୟ ମୁଁ ଥାଏ, ଆଉ ମୁଁ ସଞ୍ଜ ସକାଳରେ, ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳେ ଏବଂ ସକାଳ ସମୟରେ ଫୁଟିକି ବାସୁଥାଏ। ମୋ ରୂପ ସୁନ୍ଦର କେତେ ନିର୍ମଳ, ପତର ଉପରେ ଦିଶେ ସୁଢ଼ଳ। ସେ ପୁଣି ଫୁଲ କ'ଣ କହୁଛି ଯେ ମୋର ରୂପ ମାନେ ମୋର ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର, ଫୁଲ ଦେଖିବାକୁ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ବୋଲି ସେ ନିଜେ ହିଁ କହୁଛି ଯେ ମୁଁ ଦେଖି, ମୋ ରୂପ ହେଉଛି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର, ବହୁତ ନିର୍ମଳ, ମୋଥିରେ କୌଣସି ଆବିଡ଼ତା ନଥାଏ, ମୁଁ କେମିତି ଦେଖାଯାଏ, ପତର ଉପରେ ଖୁବ୍ ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯାଏ। ପିଲାମାନେ ତୁମେ ଦେଖିଥିବ ଯେତେବେଳେ ଫୁଲଟିଏ ଫୁଟିଥାଏ, ଫୁଲର ପୂର୍ବରୁ 2ଟି ପତ୍ର ବାହାରିକି ଥାଏ, ପତ୍ର ଉପରେ ଫୁଲଟି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯାଏ। ଠିକ୍ ସେଇ କଥା ହିଁ ଫୁଲ କହିଛି ଯେ ପତର ଉପରେ ମୁଁ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯାଏ। କିଜୁବା ବାଳକ ଅବା ସ୍ଥବିର, ମୋତେ ଦେଖିଲେଟି ହୁଅନ୍ତି ଅଧୀର। ମାନେ ଏଠି କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି କବି ଫୁଲ କହିଛି ବୋଲି, ଯୁବକ ହୁଅନ୍ତୁ, ବାଳକ ହୁଅନ୍ତୁ, କିମ୍ବା
स्थबीर, स्थबीर माने कौन वृद्ध। स्थबीर है वृद्ध। उपवन बगीचा। कंदर गुंफा। बने बणरे। सोढ़ाल सुंदर। तापरे कौन कहुची जे फूल कौन कहुची जे जुवक हुवंतु बालक हुवंतु किंबा वृद्ध हुवंतु समस्ते मते कौन करंती देखिले अधीर हो पड़ती अस्थिर हो पड़ती। फुलटी को नापाई पे मैंने तुम्हें जोटे देखिबो सुंदर फुलटीए फुटी आ तार बासना चतुर्ग्य को महकई देउची सुंदर बासना नहले भी तार सौंदर्य समस्ते विमोहित हो जाती नहीं फुलटी को नहीं आसवाक समस्ते इच्छा करती। तेणु फुल कौन कहुची जे जुवक बालक किंबा वृद्ध समस्ते मते देखिले अथिर होती आँ करती किए किए मत किए गला केवा मुंडे थुंती नदी के ही पयरे मते से माने कौन करती किए गला लगाए किए मुंडे लगाए आउ के ही हेले पादरे केबे दली दियंती नाही किए गला धारण करती किए मुंडे धारण करती किंतु के ही हेले पयरे माने पादरे पयरे पादरे दली दियंती नाही पिले माने तुम्हें जानथिबो फुलटी को केते बेले पादरे दली देबा को इच्छा हबो केबे भी इच्छा हबनी ना। आउ से कौन कहुची मोबास चौदी के जाए चहटी एठी बासर अर्थ कौन बास एठी कहुची मो बास माने बासना बा सुगंध सुबास भी हो पार मोर बासना मोर सुगंध कौन हुए चौदी माने चौदीगे कौन चौदीगे चारिदिगरे चारिदिग कौन पिले जानी चो पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण है पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण सेटा चारिदिग ताकू चौदिग बोली कह जाए वर्णना कर चौदिग है चारिदिग आउ कौन हुए फुलर महक चतुर्दिग महकी जाए बासना रे चहटी जाए बोली फुल एठी कही फुल केतेबेले बासी थाए जेतेबेले तार बासना पवन सहित मिसिकी आम पाखकु आसे सेतेबेले आमे जानु जे एठी फुलटीए फुटीची बोली ना कौन पिले आउ कौन कहुची फुल बणा होई थाई आसे भर आदरंती पक्षी पशु सकल माने भर बाट बणा होई कि बाट भूली जाए कि से बाट पाएनी ता बासना रे से पागल हो जाए आउ ता बाट से भूलिकी फुल पाखकु थाई आसे किए भर आउ अन्यान्य समस्त पशुपक्षी मध्य फुल को आदर करती बोली फुल ए कवितार कही देख पिले मो कांति देखिले जोगी शांति मो देहे देवता से देखु था मो कांति माने मो रूप मोर रूप मोर सौंदर्य मो देखिले जोगी माने मध्य शांति हो जाती मन शांति हो जाए आउ से माने कौन करती मो देहरे से माने देवता देखु था आउ कौन कहुची फूल जे पूजा लगी मुहि जाए विधिरे विधिरे नियम अनुसार विधिरे है नियम अनुसार जे फूल ये कौन कहुची जेकोसी पूजा कार्य
प्रथमे फूल को दरकार आम करमें फूल सजाड़ी रखती तापर पूजा आरंभ हम ना कौन पिले तो तेणु सी कौच जे पूजापाई पूजा हाँपाई मुझे नियम अनुसार जाए आमती कहीं देवता नहांती एमती कौ देवता नहांती देवता शीर से शीर कहले कौन मस्तक एमती कौन सी देवता नहांती कि जहाँ मस्तक बसे ना माने सबुठ तार आदर समस्ते भल पाती समस्ते कौन करती व्यवहार करती आउ सी पुणी कौन कह जे मोह जुगु पट जाए निस्तरी कीट बसे पुणी सिरे सबुरी मोह जुगु माने मोपाई मोह जुगु माने कौन मोपाई कौन हुए पट पट कौन बिले कदली पटुकार सुखिला तंतु कदली पटुआर जो सुखी जाइथिबा तंतु सूता भलिया थाए सेथिरे कौन हुए फूल गुंथा हेकि देवतांको गळारे पका जाए ना कौन बिले तेणु से कहुची आमे माने मध्ये समस्त जानिबा दरकार कदली पटुकार जो सुखिला सूता तंतु ताकु किए काही किबा पचेरिबो जदि फूल नथांता जदि फूल ता धेरे गुंथा हे नथांता ताहले से केबे भी खाली कौन कदली पटुकार सुखिला तंतु केबे देवता गलारे शोभा पाई था कि पाई न था तेणु से कहूँगी मो जो मोपाई कदली पटुकार सुखिला तंतु मध्य उधार पाई जाए निस्तरी उधार पाई उधार पाई जाए ला देवतांकर गळारे पड़ी से धन्य हो जाए आउ कौन हुए कीट बसे पुणी सिरे सबुर कीटे माने छोटो छोटो कीट भर भलिया से माने कौन करती फूल भितर रही जाती फूल मध्यम से माने मध्य देवतांको मुंडरे शोभा पाती हला जहाँ को कि कहीं केबे पचारती केवल फूल जो से तार मर्यादा बढ़ी जाए थाए आउ कीट हेले मध्य से देवतांको मस्तक शोभा पाए तेणु फूल ये कौन कही मोह जुगु पट जाए निस्तरी कीट बसे पुणी सिरे सबुरी हेला पिले माने सरीगला तो पिले तेणु तुम्हें कौन करिबो कविता टी घरे जाइकी भल भाव पढ़ आवृत्ति कर अर्थ गुड़िक मन रखिबो आमे परवर्ती क्लास रे कौन करिबा आमे तार अभ्यास प्रश्न उत्तर गुड़िक आलोचना करिबा एवं कॉपी रे लिखिदबा हेला पिले ताहले आज क्लास आमे एठी रखिदबा ठीक अच्छे पिले।